हेलो मेरे मैकेनिक भाइयों, फिर से एक नई वीडियो आप सभी का स्वागत है। अभी जो मेरे पास आया हुआ है मैस्ट्रो एच, और इस बाइक का हम लोग को करना आज डायमेंशन चेंज। तो इस वीडियो में सीखने वाले हैं मैस्ट्रो एच हो, एक्टिवा हो, लगभग प्रोसेस सेम होने वाला है, समझे। तो सबसे पहले इसका मैं साउंड सुना दो, फिर आपको बताऊँगा इसका डायमेंशन किस तरह चेंज करना चाहिए। तो मैं ऑन करेंगे और बाइक को स्टार्ट करेंगे, स्कूटी को स्टार्ट होगा। अब इसका साउंड सुनिए, तो साउंड सुनाई दे रहा होगा। इसका झरझर का यहाँ से साउंड कर रहा है, इसका जो डायमेंशन लूज हो गया इसलिए इस तरह साउंड कर रहा है। उसका चलिए फटाफट डायमेंशन इंजन को नीचे उतारते, फिर आप लोग को फुल स्टेप दिखाते किस तरह डायमेंशन को चेंज करना चाहिए। बिना इंजन खोले भी हो सकता है इसका ऊपर से, लेकिन काम करने में जुत नहीं होगा। इसमें मैं इसको कोशिश करूँगा पूरा इंजन को खोलूँगा, नीचे उतर का ही काम करूँगा मैं, क्योंकि इसका और इसका क्लच का भी काम है। चलिए फटाफट नीचे उतरते, फिर आपसे मिलते किस तरह क्या कोटना पार्ट नंबर का डायमेंशन लगाना चाहिए। चलिए खोलते फिर आपसे। तो सोगा जैसे कि देख सकते हैं इंजन को फाइनली में पूरा नीचे उतार लिया है। और अभी चले इसका हम लोग फटाफट हेड नहीं खोलेंगे, डायमेंशन बाहर निकालते, फिर आप लोग को दिखाते इसका किस तरह डायमेंशन बदलना चाहिए। चलिए फटाफट खोलते फिर आपसे मिलते हैं। सो फाइनली मेरा डायमेंशन भी निकल चुका। अब इसका फिटिंग करने का बारी आता है। फिटिंग किस तरह करना है, फिटिंग करना सिंपल, आपको मैं इस तरह बता रहा हूँ, वीडियो को पूरा देखना। इस तरह से तार डाल लेना एक अंदर, और तार से आपको ना इसको डायमेंशन खींचना है। मैं इसे देख सकता तार मैंने फंसा लिया यहाँ पर। अब क्या करना है, तार से हम डायमेंशन को ऊपर खींच लेंगे, इजीली चल जाएगा, दिक्कत नहीं होगा। थोड़ा बहुत दिक्कत हो सकता है, उतना भी दिक्कत नहीं करता है, समझे। तो चलिए इस तरह मैं डायमेंशन अंदर इस देख सकते डाल रहा हूँ मैं, और इसमें तो पूरा इजीली चल जाएगा। थोड़ा थोड़ा आपको तगा से खींचना पड़ेगा ऊपर से, हम लोग का जो डायमेंशन है इस इजीली ऊपर चढ़ जाएगा। जैसे कि देख सकते हम लोग का जा चुका है। तो अभी चलिए हम लोग उसको इस पॉकेट में चढ़ा लेंगे ठीक तरीके से, फिर नहीं चढ़ाएंगे तो फिर दिक्कत हो सकता है ना। तो चलिए फटाफट इसको चढ़ा लेते हैं हम लोग, और तब तक वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ताकि डेली इस तरह का मेरे चैनल से वीडियो मिलती रहे। तो चलिए फटाफट इसको चढ़ा लेते हैं। चढ़ाने में थोड़ा सा मतलब दिक्कत करता है डायमेंशन चढ़ाने में, समझे। तो जैसे कि देख सकते हैं हम लोग का डायमेंशन ऊपर जा चुका है। तो थोड़ा थोड़ा पैचकस से हम लोग इसको सेंटर में कर लेंगे, घाट में चढ़ा देंगे पैचकस से, टेस्टर की मदद से इजीली चढ़ जाएगा। इसमें कुछ दिक्कत नहीं होने वाला है, इजीली हम लोग का चढ़ जाएगा। और फिर आगे स्टेप दिखाते हैं। तो जैसे कि देख सकते हैं डायमेंशन ऊपर चढ़ चुका है। अभी इसका करेंगे टाइमिंग लेने के लिए गाइस आप लोग क्या मालूम है कि पिस्टन टॉप में होना चाहिए, और हम लोग का करेंगे कैम सब लोग पोजिशन होना चाहिए। तो चलिए मैं पिस्टन को टॉप में रखकर इसका टाइमिंग लेता हूँ। टाइमिंग लेने से पहले हम लोग लगाएंगे ट्रांसफार्मर का जो दूसरा गार्ड में चेंज कर रहा हूँ। तो देख सकते हैं मैं ट्रांसफार्मर का दूसरा गार्ड लगा लिया। अब यहाँ का नट भी लगा लेंगे, इजीली लग जाएगा दूसरा गाइड। हम लोग का गाड़ी में चेंज हो रहा है ट्रांसफार्मर का डायमेंशन गाइड, क्योंकि लुक भी खराब होगा। किट डाल रहा हूँ 420 रुपये किट का दाम है, इसमें मेरा किट डाल रहा हूँ, पूरा परफेक्टली काम कर रहा है जैसे कि देख सकते हैं। तो अभी चलिए क्या करेंगे, इसको हम लोग टाइमिंग का फिटिंग करेंगे। तो चेक कर ले फिर गार्ड लगाने से पहले कि कभी कभी गार्ड ना जाम पकड़ लेता है, अगर दूसरा मॉडल का सेट हो जाएगा ना तो कभी कभी जाम पकड़े, इसलिए गार्ड को चेक करेगा परफेक्टली हम लोग काम कर रहा है कि नहीं। और इस नट को बढ़िया से टाइट करना, उतना भी ज़बरदस्ती नहीं कि स्लिप ना मार दे। फिर एल्यूमिनियम चूड़ी है, इसलिए आपको ध्यान से टाइट करना है इस नट को, समझे। तो अभी चला एक स्टेप दिखाते हैं। अभी नेक्स्ट स्टेप है टाइमिंग लेना। काफ़ी सारे भाई ऐसे देखा है कि टाइमिंग लगाने के लिए पूरा इंजन को उतार देते हैं, भाई इंजन उतारना नहीं है। इस तरह मैं बता रहा हूँ तरीका, उस तरह फॉलो कीजिए, इजीली काम आपका बन जाएगा, समझे। तो अब देखिए टाइमिंग किस तरह ले रहा हूँ मैं। इसमें टाइमिंग लेना इजीली है, कुछ भी मतलब इसमें टफ नहीं है टाइमिंग लेना। टाइमिंग आप इजीली ले सकते हैं, जिसके देख सकते हैं मैं इस तरह टाइमिंग ले रहा हूँ इसका। तो अब चढ़ चुका, पिस्टन मेरा टॉप में है, इस तरह मैं टाइमिंग कर रहा हूँ इसका, पिस्टन मेरा ऊपर है। अब जैसे कि मैं थोड़ा थोड़ा मारेंगे, सो इस पॉकेट में थोड़ा ना कैम में हम लोग को थोड़ा निशान है, इसलिए नहीं जा रहा है। तो मैं इस तरह मार के थोड़ा अंदर में ले लूँगा, ताकि हम लोग का इंजन अंदर चल जाए। देखिए देख सकते हैं इस तरह हम लोग इंजन अंदर चल जाए, और जा चुका। अब इसका हम लोग सेंटर करें कैम को, नट 8 नंबर का 2 नट आता है तो लगा लेंगे। इसके अंदर 8 नंबर नट में नहीं था, तो ये करेंगे था 8 नंबर का। तो चलिए दोनों नट को लगा लेते हैं। और गाइस प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिएगा कि मेरा वीडियो क्वालिटी कैसा आ रहा है, पहले से बढ़िया आ रहा है कि नहीं।
आप लोग जो मुझे कमेंट क्या करते थे ना कि आपका वीडियो क्वालिटी ठीक नहीं आ रहा, तो गाइस मैंने मोबाइल दूसरा चेंज कर लिया आप लोग के लिए, सिर्फ वीडियो बनाने के लिए। तो अभी क्वालिटी कैसा वीडियो का प्लीज़ मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो अब चलिए कैम को थोड़ा सा हम सेंटर कर लेंगे, और वीडियो का क्वालिटी कैसा है और आवाज़ का क्वालिटी कैसा है, हर चीज़ को कमेंट कीजिएगा कि कैसा क्वालिटी आपको दिख रहा है, समझे। अगर कुछ चीज़ है तो जरूर मैं सुधारूँगा। तो अभी चलिए नट वगैरह लगाते हैं, फाइनली बाइक को फिर आगे स्टेप दिखाते हैं आप लोग को। तो थोड़ा कैम हम लोग का आउट है, तो थोड़ा इसको सेंटर कर लेंगे। कैम को थोड़ा छेनी मार के, पेस्ट केस मार के ना इसको आप सेंटर कर सकते हैं, इसमें कुछ दिक्कत होगा नहीं। जैसे कि देख सकते हैं मेरा हो चुका है सेंटर। तो थोड़ा इसको हम लोग सेंटर में लेकर आएंगे टेस्टर भर के, तो हम लोग का वो आ जाएगा। हम लोग का आ चुका है सेंटर। अच्छे नट लगाते हैं और टेंशनर को हम लोग लूज कर देते हैं। तो टेंशनर मेरा लूज हो चुका है, जैसे देख सकते हैं गाइस, टेंशनर मैंने लूज कर दिया है। तो आगे चलिए अभी इसका हम लोग नट बोल्ट लगाते हैं, फाइनली बाइक को स्टार्ट करते। स्कूटी की स्टार्ट बाइक बोल देते बार बार ना, स्कूटी की स्टार्ट करते आप लोग को दिखा देते साउंड किस तरह निकला है और कैसे निकला इसका साउंड। चलिए इसको हम लोग बाकी का काम करते हैं, वर्स वगैरह लगाते हैं, फिर इसको फाइनल आपको मैं स्टार्ट करके दिखाता हूँ कि साउंड किस तरह निकला है। और बाकी चीज़ तो आप लोग इसे कर सकते हैं सब, इसमें कुछ दिक्कत नहीं है। सो गाइस जैसे देख सकते हैं बाइक को मैंने पूरा फाइनल स्कूटी को रेडी कर दिया। अभी चलिए इसकी स्टार्ट का साउंड सुनाता हूँ कि साउंड किस तरह आया था। पहले जो साउंड कर रहा था ना सब खत्म हुआ कि नहीं, चलो आपको स्टार्ट करें, मैं साउंड सुनाता हूँ। अभी इसका जैसे साउंड देख सकते हैं, कुछ भी साउंड नहीं है। पहले का भी साउंड सुनिए और अभी का साउंड सुनिए। पहले का साउंड सुन सकते हैं किस तरह साउंड था, और अभी का आवाज़ किस तरह, पूरा भी आवाज़ खत्म हो चुका है जैसे कि देख सकते हैं। तो सो गाइस स्कूटी अभी मैं ट्रेन लेने के लिए आया था, तो अभी सब में चला के देखा, बिल्कुल अभी शांत है। जो भी पहले साउंड था ना टाइम इंजन का, मैंने हर चीज़ को ख़त्म कर दिया है। तो आपके पास इस तरह किसी भी स्कूटी है या कोई भी गाड़ी है ना, आप मेरे पास ला सकते हैं आप काम करवाने के लिए। कोई भी स्कूटी है, एक्टिवा, डीओ, मतलब एक हर एक्सेस कोई भी स्कूटी है ला सकते हैं। इसमें साउंड मैंने पूरा ख़त्म कर दिया, पूरा आवाज़ वगैरह था ना हर चीज़ ख़त्म कर दिया। बाइक बैक में दिखाता आप लोग को, देख सकते हैं मैंने इसको फाइनली पूरा पैक करके रेडी कर दिया। अभी कुछ भी साउंड नहीं है, आप लोग साउंड सुन ही लिया। तो उम्मीद करते हैं इस वीडियो अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।